भारत और इसराइल वो यार हैं जिन्होंने अपनी दोस्ती नहीं दुश्मनों की कमर तोड़ने की कसम खा ली। अब भारत की हार इजराइल की हार है। इजराइल जो किसी से डरता नहीं, चारों ओर से दुश्मनों से घिरे होने के बावजूद किसी की इतनी हिम्मत नहीं जो उसका बाल भी बाका कर ले। भारत ने भी कदम कदम पर इजराइल का साथ दिया है। भारत और इसराइल की दोस्ती को चार चांद तब लग गए जब फ्रेंडशिप डे के मौके पर इसराइल ने ट्विटर पर 1975 की ब्लॉकबस्टर फिल्म शोले के गाने ये दोस्ती के बोल लिखकर भारत को शुभकामनाएं दी। भारत स्थित इजरायली दूतावास ने ट्वीट किया, हैप्पी फ्रेंडशिप डे 2019 भारत, हमारी पुरानी दोस्ती मजबूत हो और बढ़ती साझेदारी नई ऊंचाइयों को छू। भारत और इसराइल की दोस्ती कोई नई नहीं है, लेकिन समय बीतने के साथ साथ ये और मजबूत होती जरूर जा रही है। इसका एक उदाहरण तब दिखा जब इसराइल में चुनाव के दौरान प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू की लिकूड पार्टी ने मतदाताओं को रिझाने के लिए भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर के साथ बैनर लगाए थे।